हेलो फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आज हम बात करने वाले हैं आयशर ट्रैक्टर 480 4WD प्राइमा G3 की। जैसा कि आपको नाम में दिख रहा होगा 4WD यानी ये 4 व्हील ड्राइव है, यानी इसके आगे के पहिए भी घूमते हैं। तो इसकी बात करेंगे। सबसे पहले इसकी हॉर्स पावर और दूसरी स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करेंगे। हॉर्स पावर की बात करें तो जो है इसका जो इंजन है वो 45 हॉर्स पावर की एनर्जी प्रोड्यूस करता है, और जो कि और इसका इंजन जो है वो 2.5 लीटर का, मतलब 2.5 लीटर का इंजन है इसका, और जो कि 3 सिलेंडर्स में बांटा गया है। गियर के बाद में गियर के पास चलते हैं। गियर में इसमें 8 गियर आगे की तरफ और 2 गियर इसमें पीछे रिवर्स के लिए दिए गए हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दे, चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर ले। बहुत बहुत धन्यवाद।